लिए للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی اور بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے اسی اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں جو غفور ہے غفار ہے کریم ہے ستار ہے بعد اس کے آپ کے میرے آقا جو جہاں کے سردار سردار الانبیاء پر کروڑ ہاں کروڑ انگلت بے شمار درود و سلام صلی اللہ علی محمد وسلم قابل احترام بزرگو عزیز دوستو نوجوان ساتھیو قرآن مجید کی دو آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے یہ دونوں آیتیں ہماری سلسلہ و درس کی اگلی کڑیاں سورہ بقرہ سورہ نمبر دو پارہ نمبر دو اس کے رکو نمبر 28 کی یہ دونوں آیتیں آیت نمبر 226 اور 227 ہیں جیسا کہ اس سے پہلے میں نے یہ بات کہی ہے رکن 28 29 30 اور 31 یہ چاروں رکوعات لگاتار بڑے اہم مسائل پر مبنی ہیں اور ان میں لگاتار اللہ تبارک تعالیٰ ایسے مسائل کو تفصیلاً اللہ تبارک تعالیٰ بیان کرتا ہے جو بالخصوص میاں اور بیوی کے درمیان کے جیسا کہ اس سے پہلے کے دروس میں ہم نے حیض کے مسائل اور اس درمیان بیوی سے مجامعت کرنے کے مسائل ہم نے جانے پھر اس کے بعد بیویوں سے اپنی عورتوں سے جو مجامعت کی جائے اس کا طریقہ اس کا ڈھنگ کیسا ہو اس کے تعلق سے اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان کیا پھر اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے قسم کھانے کے مسائل کا ذکر کیا کہ قسم کس طرح کھائی جائے قسم کھانے میں ایسے کون سے آداب ہیں جن کا لحاظ رکھا جائے اور اگر کسی بنا پر قسم توڑی جائے تو اس کا کفارہ کیا ہے ہم نے قرآن میں کی دوسری آیتوں کی روشنی میں ہم نے ان مسائل کو بھی جانا آج کی جو آیت ہے یہ مسئلہ ایلا کے تعلق سے ہے مسئلہ ایلا ایلا کا مسئلہ یہ بھی ایک قسم ہی ہے قسم کی ایک قسم ہے قسم کا کھانے کا ایک طریقہ ہے جو بالخصوص میاں اور بیوی کے درمیان ہوتا ہے مسئلہ ایلا جس انداز سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دو آیتوں میں اور بالخصوص آیت نمبر 226 میں اللہ تبارک تعالیٰ نے مسئلہ ایلا کو بیان کیا اس پر جتنا زیادہ غور کیا جائے اتنی ہی اس کی حکمتیں کھل کر سامنے آتی ہیں اتنا ہی اس کا فلسفہ اس کی گہرائی اور گہرائی ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات پر بھی قرآن مجید کی آیتیں نازل کی مسئلہ ایلا پر بڑی حیرت بھی ہوتی ہے بڑی خوشی بھی ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے
इस मसले पर रोशनी डाली और इस्लाम जो सबसे बेहतरीन दीन है इसके जरिए अल्लाह तबारक ताला ने इस मसले से भी हमें आगाह कर दिया। आइए मसले ईदा आखिर है क्या, इसके ताल्लुक से जाने अल्लाह तबारक ताला सूरह बकरा 16:2 5:2 रुकू नंबर 28 की आयत नंबर 26 में कहता है للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر للذين वो लोग للذين उन लोगों के लिए। कुरान मजीद की इस आयत का अंदाज ऐसा है जैसा लगता है कि इस बात का ताल्लुक पिछली आयतों से है और इसकी जो पिछली आयतें हैं उसमें अल्लाह तबारक ताला ने कसम और कसम के कफारे के ताल्लुक से और ऐसी कसम न खाई जाए जिससे नेकियां करने में रुकावट पैदा होती हो इनके तौर से अल्लाह ने बयान किया था, वो एक कसम का अल्लाह तबारक ताला ने जिक्र किया था। अब उसके बाद अल्लाह तबारक ताला कहता है लिल्लज़ीन और वो लोग जो कसम खाने वाले हैं लिल्लज़ीन युक्लून मिन निसाइहिम और वो लोग जो कसम खाते हैं अपनी बीवियों के ताल्लुक से और वो लोग जो कसम खाते हैं अपनी बीवियों से मुजामहत न करने के ताल्लुक से, ऐसे लोगों का अल्लाह तआला बयान करता है वो लोग जो अपने बीवियों से मुजामहत सोहबत न करने की कसम खा ले। मालूम हुआ कि अल्लाह तबारक ताला कुरान मजीद में इस मसले पर रोशनी डाल रहा है कि हो सकता है कोई आदमी इस बात पर भी कसम खा ले कि मैं अपनी बीवी के साथ सोहबत नहीं करूंगा फला फला मुद्दत तक, 1 महीना 2 महीने 3 महीने 4 महीने 5 महीने 1 साल या बिला मुद्दत। हो सकता है कोई शख्स अपनी बीवी से इस तरह नाराज हो जाए या कोई ऐसा मामला दरपेश हो कि वो इस तरह की कसम खा बैठे कि मैं अपनी बीवी से अब मिलूंगा ही नहीं, ताल्लुक ही नहीं रखूंगा या मुजामहत अब उससे सेक्स ही नहीं करूंगा। हो सकता है वो ऐसी कसम खा ले। अल्लाह तआला ने इस मसले को भी कुरान मजीद में बयान कर दिया और इतना बेहतरीन उसकी हदबंदी की, इतने बेहतरीन अंदाज से अल्लाह तआला ने उसके हुदूद कायम किए तो वाह होकर क्या हिकमत नजर आती है। वाह होकर सुभानअल्लाह, इतनी बेहतरीन हिकमत नजर आती है, ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया के लोग भी अगर मिलकर बड़े बड़े दानिश्वर बड़े बड़े दानिश्वर बड़े बड़े फकीर हजरात बड़े बड़े स्कॉलर्स भी अगर मिलकर इस मसले पर रोशनी डालते तो शायद ये हल नहीं निकाल सकते थे, कतई तौर पर कभी नहीं निकाल सकते। वो मसला वो हल अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर दिया, कहा वो लोग जो कसम खा बैठे इस बात पर कि वो अपनी बीवियों से मुजामहत नहीं करेंगे किसी मुद्दत तक के लिए। मैंने कहा तरब्बुसु अरबअति अशहुर तो उनके लिए 4 महीने की मुद्दत है। क्या बेहतरीन अंदाज लिखिए, ऐसे लोग जो कसम खा ले कि अपनी बीवियों से मुजामहत नहीं करेंगे किसी मुद्दत तक के लिए तो उनके लिए जो मुद्दत है वो 4 महीने मैक्सिमम, आखिरी लिमिट इसकी 4 महीने की है। कसम 4 महीने के अंदर खाई जा सकती है, उसके बाहर वो कसम कसम बाकी नहीं रहती। इंशाल्लाह उसके मसाइल हम और गहराई से आगे देखेंगे। आयत लिल्लज़ीन युक्लून मिन निसाइहिम और वो लोग जो कसम खा ले अपनी बीवी उसे मुजामहत न करने की किसी मुद्दत तक तरब्बुसु अरबअति अशहुर तो उनके लिए 4 महीने की मुद्दत तय कर दी गई। अगर वो इस दरमियान लौट आ जाए अपनी बीवियों की तरफ 4 महीने के अंदर अपनी बीवियों से अलग हो, अगर वो ताल्लुकात बना ले मुजामहत कर ले सोहबत कर ले फइन्नल्लाह गफूर रहीम अल्लाह तबारक व तआला बड़ा बख्शने वाला बड़ा रहम करने वाला, वो
گویا کہ آدمی کو، خاوند کو، شوہر کو اس بات کی اجازت دی گئی کہ وہ اگر کسی وجہ سے، کسی حالات کے تحت اگر وہ بیوی سے نہ ملنے کی قسم کھا لے تو مہینہ، دو مہینے، تین مہینے اور میکسیمم چار مہینے کی قسم کھا سکتا ہے، اس سے زیادہ کی قسم نہیں کھا سکتا۔ اس سے ایک مسئلہ یہ بھی معلوم ہوا کہ آدمی کبھی قسم کھانا چاہے کسی وجہ سے تو اتنی میکسیمم پرمیشن مل سکتی ہے کہ وہ چار مہینے کے اندر قسم کھا لے اور بیوی سے اس درمیان دور رہ سکتا ہے، رہنا نہیں چاہیے، مگر حالات کے تحت میاں بیوی کے درمیان کسی بھی قسم کے حالات، ناگزیر حالات پیدا ہو سکتے ہیں اور ایسی کنڈیشن آ سکتی ہے تو اللہ نے کہا اگر کھانا ہی ہے قسم تو میکسیمم چار مہینے کی قسم کھا لے۔ اس کو، یہ جو قسم کھائی جا رہی ہے بیوی سے مجامعت نہ کرنے کی، اس کو ایلا کہتے ہیں، جس کو اللہ نے یہاں پر جو لفظ استعمال کیا، یؤلون، یعنی جو ایلا کرتے ہیں، ایلا کرنا یعنی بیوی سے مجامعت نہ کرنے کی قسم کھانا ایک مدت کے لیے۔ ایلا کی تعریف، اس کی ڈیفینیشن یہ ہوئی کہ شوہر، خاوند قسم کھائے اپنے بیوی سے مجامعت نہ کرنے کی ایک مدت کے لیے، اس کو کہتے ہیں ایلا، اس کا اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ذکر کیا۔ اللہ نے کہا اگر اس چار مہینے کے اندر اگر وہ اپنی بیوی سے مل لے تو اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا، بڑا رحم کرنے والا، وہ کہ قسم بھی پوری ہو رہی ہے اور دونوں میاں بیوی کے تعلقات بھی استوار ہو رہے ہیں۔ پھر آگے اللہ نے کہا وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقُ، آیت نمبر 27 میں اللہ نے کہا وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقُ، اور اگر طلاق کا ہی ارادہ تم نے کیا ہوا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ تبارک تعالیٰ بڑا سننے والا اور علم رکھنے والا ہے۔ انسان کے دلوں کے جو خیالات ہوتے ہیں، جو وساوس ہوتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں بھی سننے والا، جاننے والا ہے، ان اس کا بھی علم اللہ تبارک تعالیٰ کو ہے۔ گویا کہ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ ناانصافی نہیں کر سکتا، اس پر ظلم نہیں کر سکتا، اگر وہ اپنی بیوی سے مجامعت نہ کرنے کی اگر اس نے قسم کھائی ہے تو میکسیمم چار مہینے تک وہ رک سکتا ہے۔ چار مہینے کے بعد وہ یا تو اپنے بیوی سے تعلقات بنا لے، اس سے مجامعت کر لے، یا پھر اسے طلاق دے دے۔ فَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ، اگر تم نے طلاق کا ارادہ ہی کر لیا ہے تو انہیں طلاق دے دو، مگر چار مہینے سے زیادہ عورتوں کو معلق رکھنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجازت نہیں دی۔ اسے بہت سارے مسائل نکلتے ہیں، انشاءاللہ ان مسائل کو ہم دیکھیں گے۔ سب سے پہلے ایک حدیث دیکھ لیتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی، اور عمل آپ کے میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل، ایلا کے تعلق سے، ایلا کے تعلق سے آپ وسلم کا خود کا عمل۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قال آلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نسائی شہرا، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنی بیویوں کے تعلق سے ایلا کیا ایک مہینے کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک مہینے تک اپنی بیویوں سے مجامعت نہ کرنے کی قسم کھا لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایک مسئلے پر اپنی بیوی سے ناراض تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں ایک مہینہ تک اپنی بیوی سے ملوں گا ہی نہیں، اسے تعلق نہیں رکھوں گا، اور آپ نے قسم بھی کھا لی ایک مہینے کے لیے۔ وقعد فی مشربۃ اللہ، راسلم اپنے بالا خانے میں تشریف لے گئے اور وہ آپ وسلم رک گئے، کسی بھی بیوی کے پاس نہیں گئے۔ ونزل لتسع وعشرین، آپ وسلم 29ویں دن نیچے اترے۔ فقیل، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انک آلیت علی شہر، اللہ کے رسول
आपने तो एक महीने की कसम खाई थी और आज तो 29 ही दिन है, आज तो 29वां दिन है। असलम का अपने बाला खान से नीचे उतरने का मतलब अपनी बीवी से ताल्लुक इस्तवार करने के लिए था, ताल्लुक इख्तियार करने के लिए था। सालों में अल्लाह रसूल आपने तो एक महीने की कसम खाई थी, आप 29वें दिन कैसे आ गए? असल ने कहा قال ان الشهر 29, असल ने कहा कि महीना कभी 29वें दिन का भी होता है। और इसी तरह आप अगर आप देखें रमजान रोजों के मसाइल में, जिस तरह हमने इससे पहले भी हदीस सुनी है कि असल ने कहा कि कभी महीना इतने इतने और इतने तीन बार बतलाकर कहा का भी होता है, यानी कि 30 दिन, और कभी इतने इतने और एक उंगली कम कर दी और कहा इतने दिन का भी होता है, यानी कि 29 दिन। वो नबी है, उन्हें चांद देखने की जरूरत नहीं है, अल्लाह तआला इल्म दे देता है कि ये महीना 29 का है कि 30 का है। तासलम 29वें, यानी महीना मुकम्मल हो चुका था। तासलम ने एक महीने की जो कसम खाई थी वो दिन के एतबार से नहीं, काउंटिंग के एतबार से नहीं, वो मुनासिबत के एतबार से, यानी एक महीना कहा था तासलम ने। अब 29 का भी हो सकता है, 30 का भी हो सकता है, अब 29 का हो चुका था। तासलम अपने बाला खाने से उतरे। ये हदीस ये बतला दिए है कि नबी ने एक मरतबा ईला किया अपनी बीवियों के ताल्लुक से। अगर कोई शख्स हो सकता है किसी वजह से अपनी बीवियों से ईला कर ले, यानी कसम खा ले मुजामंदा करने की, तो उसको हक है, ऐसा कर सकता है। मगर देखिए क्या बेहतरीन इस्लाम है, क्या बेहतरीन उसूल है इस्लाम के, औरत पर इस एतबार से भी जुल्म करने से मना किया कि उसको मुअल्लक छोड़ दे, अरे ना उससे सोहबत करे, मुजामत करे, और ना उसको तलाक दे ताकि वो किसी और के साथ निकाह कर सके। दोनों के दरमियान उसको मुअल्लक छोड़ने से इस्लाम ने मना किया और कहा कि ऐसा कभी न करना। अब इससे जो मसाइल हमें जो निकलते हैं वो ये कि सबसे पहला मसला ये निकलता है कि शोहर काबिल ईला कर सकता है, यानी कसम खा सकता है बीवी से मुजामत न करने की। नंबर दो, उसके लिए जो आखिरी जो लिमिट और हद है वो 4 महीने की है। 4 महीने के बाद या तो वो अपनी कसम तोड़ दे और बीवी से सोहबत कर ले, और जब वो कसम को तोड़ेगा, अगर वो 4 महीने के अंदर अगर उसने कसम खाई है तो उसको कसम का कफारा अदा करने की जरूरत नहीं है। 4 महीने के बाद की कसम खाई है, यानी उसने कहा कि मैं 5 महीने तक अपनी बीवी से सोहबत नहीं करूंगा, तो उसके लिए आखिरी लिमिट 4 महीने के, 4 महीने गुजरते ही वो अपनी बीवी से सोहबत जरूर करेगा और अपनी कसम का कफारा अदा करेगा, जिसका जिक्र हमने पिछले दर्स में सुना, सूरह मायदा की आयत गालिबन आयत नंबर 90 के मुताबिक। अगर वो तब भी अपनी बीवी से सोहबत नहीं करता है तो तलाक दे दे, 4 महीने के गुजरते ही तलाक दे दे अपनी बीवी। दोनों में से कोई एक चीज करना उस पर लाजिम होगा। इस तरह इसमें यह मतलब भी आ गया कि कोई शख्स बेमुद्दत अपनी बीवी से ईला नहीं कर सकता, बेमुद्दत कसम नहीं खा सकता कि मैं इससे मिलूंगा ही नहीं। अब अगर वो बेमुद्दत कसम खा भी ले तब भी कुरान की इस आयत के मुताबिक 4 महीने आखिरी है उसके कसम के, या तो 4 महीने के बाद अपनी बीवी से सोहबत कर ले और अपने कसम का कफारा अदा करे, क्योंकि कसम उसने बेमुद्दत खाई है, या फिर 4 महीने बाद अपनी बीवी को आजाद कर दे, उसको तलाक दे दे। इससे एक मसला ये मालूम हुआ, सबसे पहला मसला, बहुत सारे मसले हमने देखे, एक मसला ये भी मालूम हुआ कि 4 महीने के बाद, बड़ा अहम मसला है, 4 महीने के बाद तलाक अज खुद नहीं वाक्या होती। अगर 4 महीने के बाद अज खुद अगर तलाक वाक्या हो जाती तो ईला करने वाले के लिए ये दो इख्तियार न होते कि या तो कसम का कफारा अदा करे या फिर तलाक दे दे। 4 महीने बाद अगर तलाक अज खुद वाक्या हो रही है तो तलाक देने पर जोर दिया ही नहीं जाता, तलाक देने पर जोर दिया जा रहा है अगर वो अपनी कसम न तोड़े या अपनी बीवी से सोहबत न करे, तो फिर ये समझ में आता कि तलाक वाक्या हो गई।
जबकि चार महीने की मुद्दत के बाद तलाक अर्ज खुद वाक़ा नहीं होती जब तक के वो शोहर या वो खाविद तलाक न दे दे। दूसरा, हाकिम या काजी शरीयत जो होता है खाविन को शहर को मजबूर करेगा, शहर को और खाविन को मजबूर करेगा कि वो तलाक दे दे। ये हुकूमत की तरफ से प्रेशर उस पर रहेगा चार महीने के बाद कि वो तलाक दे दे, और अगर वो नहीं देता है तो हुकूमत की तरफ से तलाक दिलवाई जाएगी, चाहे वो चाहे या न चाहे, क्योंकि चार महीने आखिरी लिमिट है। इसलिए उसके बाद अगर फिर भी नहीं देता तो हुकूमत की तरफ से तलाक दिलवा दी जाएगी, तलाक करा दी जाएगी। अगर हुकूमत न करे और आदमी भी न दे तो मालूम हुआ कि तलाक नहीं होती जब तक कि आदमी तलाक न दे। इसी तरह एक मसला ही मालूम हुआ कि औरत तलाक नहीं दे सकती, तो मसला क्या मालूम हुआ, तलाक देने का जो हक है वो आदमी का है, खाविंद का है, शोहर का, औरत का नहीं। औरत तलाक नहीं दे सकती, औरत ये नहीं कह सकती कि तलाक, मैंने तुम्हें तलाक दे दिया। ये बात पे इसलिए थोड़ी सी रोशनी डाल रहा हूँ, बाज मुसलमान तहजीब से जो लोग वाकिफ हैं, जब ये कोई चीज़ बनाते हैं, ऐसा सुनने में आता है कि बाद लोगों ने सीरियल बनाया, बाद लोगों ने टीवी के कोई प्रोग्राम बनाया तो उसमें औरत ही कहते हैं मैंने तुम्हें तलाक दे दिया, जबकि औरत को हक ही नहीं कि वो तलाक दे दे, सिर्फ आदमी को हक है वो तलाक देने का। ठीक है, उसके बाद एक और मसला ही मालूम होता कि जो औरत तलाक का मुतालिबा करती है, यानी मुझे तलाक चाहिए, जो औरत तलाक का मुतालिबा करती है उसको कहते हैं खुला। क्या कहते हैं? खुला। यानी खुला का हक औरत को है कि वो तलाक का मुतालिबा कर सकती है। इस्लाम की बहुत गहराई और गहराई वाली हिकमत है जिनका समझना और जिनको क्या कहते हैं अपने जहन दिमाग में बिठाना, ये हमारा काम है। तो औरत जो तलाक का मुतालिबा करती है वो खुला है, तो खुला का इसको हक है। जब वो खुला मांगती है तो उसके शौहर को, उसके खाविंद को चाहिए कि वो तलाक दे दे। अगर वो तलाक नहीं देता है तो हाकिम या हुकूमत की तरफ से या काजी शरीयत की तरफ से तलाक दिलवाई जाएगी। औरत खुद से अपनी तरफ से तलाक नहीं दे सकती और नहीं खुला का मुतालिबा करके वो तलाक इख्तियार नहीं कर सकती जब तक के शौहर न दे दे। इसी से यही मसला मालूम हुआ कि हर हाल में तलाक देने का हक सिर्फ और सिर्फ शोहर को है। इसके अंदर एक अहम मसला जो है वो ये है कि तलाक चार महीने के बाद अर्ज खुद वाक़ा नहीं होती। इतना अहम मसला है, इतना अहम मसला है कि बाज लोगों को इस आयत से मुगालिता हुआ और उन्होंने कहा कि अगर दोनों मियां बीवी मुजर्रद रहे, अलग अलग रहे और चार महीने गुजर जाए तो अर्ज खुद तलाक वाक़ा हो जाती है। ये बड़ी गलत फहमी है, बल्कि ईला करने के बाद भी अगर चार महीने गुजर जाए तब भी अर्ज खुद तलाक वाक़ा नहीं होती जब तक के शोहर या खाविंद तलाक न दे दे या फिर हुकूमत न दिलवाए। अल्लाह तबारक तआला ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वो ये फ़इन सा'ऊ, आयत नंबर 26 के अंदर, यानी लिहाजा अगर वो लौट आए। क्या कहा अल्लाह ने, चार महीने की कसम खाई है बीवी से मुजामत न करने की, इस दरमियान अगर वो अपनी बीवी की तरफ लौट आए, ये फ़इन सा'ऊ लौट आने का लफ्ज एक किनाया है, जिमाअत जिमा के लिए किनाया है, इशारा है। अल्लाह तआला के अल्फाज अल्लाह ने इस्तेमाल नहीं किए बल्कि क्या क्या, पैन फाउ, अगर वो लौट आए अपनी बीवियों की तरफ, यानी जिमा सिर्फ लौटना या गोसो किनार करना इसकी तरफ इशारा नहीं है, जिमा की तरफ इशारा है, मुजामलत की तरफ इशारा है, बीवी के साथ सोहबत करने की तरफ इशारा है। इसी तरह आयत नंबर 27 का जो पहला टुकड़ा है, वैन अज़मुत तलाक, यानी कि
अगर वो तलाक का इरादा कर ले, ये लफ्ज ये बतला रहा है कि अल्लाह ने इला का मसला समझा दिया और कहा कि चार महीने इसकी आखिरी मुद्दत है, चार महीने के बाद अब खुद तलाक वाकया नहीं होगी, बल्कि शोहर इरादा कर लेता है तलाक का, तो अल्लाह ने कहा अल्लाह सुनने वाला इल्म रखने वाला है। वही नाजम तलाक, ये आयत का टुकड़ा इस बात पर दलालत करता है कि शोहर चार महीने के बाद या तो तलाक दे या फिर उसको उसकी तरफ रुजू कर ले और उससे मुजामत कर ले। ये आयत का टुकड़ा इस बात पर दलालत करता है। इस मसले के ताल्लुक से मसला इसलिए अहम है कि बाज मुताखरीन और मुतकद्दिमीन में भी इस मसले पर बड़ा क्या कहते हैं बहस मुबाहिसा और बहुत इल्मी बहसें हमें बहुत सारी तफासिर में बहुत सारी किताबों में मिलती हैं। इसलिए भी इस मसले पर बिलखसूस मैं रोशनी डाल रहा हूँ और बहुत सारी दलाइल की रोशनी मैंने कहा कि चार महीने के बाद अजबुत तलाक वाकई नहीं होती। इस तालुक से हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली, हजरत अबू दरदा, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम, ये सब के सब इसी मसले से, इसी मसले के तालुक से मौकिफ इख्तियार किए हुए थे कि अजबुत तलाक वाकई नहीं होती। इसी तरह ताबईन में से हजरत सईद बिन मुसैब, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज, हजरत मुजाहिद, हजरत ताऊद, हजरत मोहम्मद बिन काज, हजरत कासिम रहमहुल्लाह, ये सब ताबईन, इनका भी यही मौकिफ था कि अज खुद तलाक वाकया नहीं होती। इसी तरह हजरत इमाम मालिक, हजरत इमाम शाफई, इमाम अहमद बिन हम्बल और इनके साथी भी, इनके शागिर्द भी इसी मौकिफ पर थे कि अज खुद तलाक वाकया नहीं होती। इसी तरह लैस, इसहाक, इब्न रहविया, अबू अबैद, अबू सौद और दाऊद वगैरह भी, जो इन अइमा किराम के बाद उनके शागिर्दों में थे, इनका भी यही अकीदा, इनका भी यही उसूल था कि तलाक अज खुद वाकया नहीं होती चार महीने के गुजरने के बाद। इन आयतों से एक मसला ये भी मालूम हुआ कि औरतों पर जुर्म है उन्हें चार महीने से ज़्यादा मुअल्लक छोड़ देना। एक मसला हो सकता है ये समझ में आए कि एक औरत ज्यादा ज्यादा चार महीने तक सबर कर सकती है, चार महीने के बाद हो सकता है उसका सबर का पैमाना लबरेज हो जाए, अगर उसको उसका हक न दिया गया तो हो सकता है वो किसी दूसरी डगर पर, दूसरी नगर पर पड़ जाए, किसी गलत रास्ते पर उसके कदम उठ जाए। इसलिए इस्लाम ने कहा कि चार महीने से ज्यादा अपनी बीवियों को, औरतों को मुअल्लक न रखे, उन्हें अगर न लटकाए या तो उनसे मुजामत कर ले या फिर अच्छाई के साथ उन्हें तलाक दे दे ताकि वो किसी और के साथ अपना घर बसा सके। अगर ये मसला मुसलमानों को मालूम हो जाए तो चार महीनों तो क्या हर चंद चंद दिनों में अपनी बीवी से मुजामत करता रहे खुशी खुशी ताकि मोहब्बत बढ़ती रहे। इस मसले की न जानने की वजह से माशरे में, मुस्लिम माशरे में ऐसे बहुत सारे हालात देखे जाते हैं कि छोटी सी बात पे नाराजगी होती है, अक्सर होते हैं अक्सर कि बीवी जो है नाराज होकर मायके चली जाती है, महीना नहीं, दो महीने नहीं, तीन महीने नहीं। इसी औरतों का ही मसला नहीं है, आदमी उनका भी है कि एक एक साल तक अपने मायके में रहती है और इधर आदमी अकेला। अल्लाह तआला ने तो कहा कि औरतों पर जुल्म न करो और उन्हें मुअल्लक चार महीने से ज्यादा न छोड़ो। यहाँ ये माशरे में जो देखा जा रहा है उसको मैं बयान कर रहा हूँ। अक्सर लोग आते हैं अपने मसाइल में जाएंगे, कभी जिक्र करते हैं तो मालूम होता है कि लड़की खुद नाराज हो गई, शादी होकर एक साल भी नहीं हुआ, डेढ़ साल भी नहीं हुआ, नाराज होकर तो मायके चली गई तो आई नहीं रही वापिस, तो गोया कि ये खुद आदमी को चार महीने से ज्यादा मुअल्लक छोड़ रही है, उसे मुअल्लक छोड़ रही है। तो चाहे औरत करे अपने शोहर पर जुल्म या फिर शोहर करे अपनी बीवी पर जुल्म, ये जुल्म है, चार महीने से ज्यादा किसी को मुअल्लक न छोड़ा जाए। बिलखुसूस अल्लाह ने औरतों के ताल्लुक से कहा कि उन्हें चार महीने से ज्यादा मुअल्लक न छोड़ा जाए। इसी का नतीजा ये होता है जब चार महीने, एक साल तक जब मियाँ बीवी आपस में मुजामत नहीं करते, नहीं मिलते, ताल्लुकात इस्तेमाल नहीं करते हैं तो बहुत जल्द तलाक की नौबत आ जाती है। यहाँ तक के खानदान और खानदानों में इतना बड़ा झगड़ा हो जाता है कि कोर्ट कचहरी तक मसला चले जाता है। अगर ये मसला मालूम हो जाए कि चार महीने से ज्यादा मियाँ बीवी अलग नहीं रह सकते, यहाँ तक कि इंशाल्लाह तलाक के बहुत सारे मसाइल इसके बाद से लगातार दो रुकू तक
सिर्फ तलाक के मसले अल्लाह ने बयान किए, उसमें भी हमें ये बातें मालूम होगी कि तलाक किस तरह दी जाए, तलाक देने के क्या कवायद हैं, क्या तलाक देने के बाद भी मियां बीवी एक ही जगह रह सकते हैं, एक ही कमरे में एक ही छत के नीचे रह सकते हैं, ऐसे बहुत सारे मसले हमें मालूम होंगे। तो मालूम होता है कि मियां बीवी चार महीने से ज्यादा अलग न रहे, अगर किसी वजह से अलग रहने की जरूरत पड़ती है तो चार महीने से ज्यादा इसकी मुद्दत नहीं है, इस चार महीने के अंदर अंदर अपनी बीवी से मुजामत कर ले। और अगर उसने कसम खाई है तो चार महीने तक आखिरी लिमिट है, चार महीने के अंदर वो मुजामत कर लेता है तो कसम पूरी हो गई। चार महीने से ज्यादा की अगर उसने कसम खाई है तो कसम का कफारा अदा करे, अगर ये भी नहीं कर सकता है तो हुकूमत या काज़ी शरीयत हाकिम उसको उस औरत को तलाक दिलवाएगा। ये सारे मसाइल थे आयत नंबर 226 और 227 के ताल्लुक से। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें कुरान को सही समझने, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाकु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।